नमस्कार मैं हूँ विच्या और आप देख रही हैं फिल्मी बीट वरुन धौन और सारा अलिखान की कुली नंबो वन की रिमेक एक नई फिल्म है जिहां ये कहना है डेविड धवन का क्या है वरुन धवन और सारा अलिखान की कुली नम्बो वन से जोड़ी ये खबर आईए आपको बताते हैं वेल्टरप से कुली नम्बो वन की रीमेक को लेकर एलान हुआ है तबी से इसे लेकर तरह तरह की खबरे आती रही है इस फिल्म में सारा और वरुन पहली बार रोमास करते नजर आएंगे फिल्मेकर डेविड धवन का कहना है कि कुली नम्बो वन की रीमेक एक नई फिल्म है जिसमें गोविन्दा और करिश्मा की फिल्म से अलग चीजें देखने को मिलेंगी हलाकि वरुन का करदार गोविन्दा वाला ही होगा वरुन धवन इसमें उस करदार में नजर आएंगे जिसमें कुली नम्बो वन में मशूर अक्टर गोविन्दा नजर आए थे 1995 में आई इस फिल्म को वरुन धवन के पता डेविड धवन ने ही निर्देशित किया था इस रीमेक को भी डेविड धवन ही बना रहे हैं और फिल्म में करिश्मा के किरदार में नजर आएंगी सारा अली खान डेविड ने कहा ओरिजिनल को देखने के बाद मैंने स्क्रिप्ट पर काम करना शुरू कर दिया है छे महिने तक मैंने सूचा कि मुझे इससे बनाना चाहिए या नहीं उन्होंने आगे कहा कि आखिरकार मैंने इससे बनाने का फैसला किया ये एक्चली में एक नई फिल्म है मैंने इसके स्क्रिप्ट पर पहली फिल्म की लेखी का रूमी जाफरी के साथ और डायलोग पर फरहाद सामजी के साथ लगभग एक साल तक काम किया है डेविड धवन की कुली नमबर वान 30 जून 1995 को रिलीज हुई थी नई फिल्म में प्रोडूसर वासू भगनानी ने कहा कि जब से मैंने फिल्म आखे देखी तब से मैं डेविड धवन के साथ काम करना चाहता था और जब मैं उनसे मिला तो मैंने एक फिल्म के लिए उन्हें साइन कर लिया बिना जाने कि ये कौन से फिल्म है आपको बताते इस फिल्म में कादर खान की जगा परेश रावल नजर आएंगे तो वहीं पर इस फिल्म में गाना मैं तो रस्ते से जा रहा था को भी रिक्रेट किया जाएगा जिस पर वरुन और सारा थिरकते नजर आएंगे इसके अलावा वरुन के पास फिल्म है स्ट्रीट डैंसर 3D जुसके लिए भी वो काफी मेहनत करते नजर आ रही हैं स्ट्रीट डैंसर 3D में वरुन धौन बहुत ही खास लुक में नजर आ रही है तो वहीं पर इस फिल्म में उनके साथ है श्रद्धा कपूर सारा अलेखान के वॉक्फरंट की बात करें तो उनके पास लव आजकल की सीक्विल है जिसमें वो कारतिक आरेन के साथ नजर आ रही है ये दोनों ही फिल्म में सारा के लिए काफी ज़दा इंपॉर्टेंट है फिल्म लव आजकल के सीक्विल के लिए सारा कारतिक के साथ अ झाल झाल